Hi everyone. So we're starting with synopsis of directing. Directing chapter is finally over and we are back to synopsis. So first I'm going to take up directing elements, features and its importance. Starting the first thing, the elements of directing. Karni hai picture banane ki tayari. Ready hai sare actor. Kaise kare direction. Jab director bolega action, tabhi hoga supervision. Sabko karna hai motivate. Tabhi hogi leadership great. जल्दी करो कम्युनिकेशन हो जाए ना लेट. नाउ व्हाट आर द वर्ड्स आउट हियर. दिस डायरेक्शन मींस एक्शन आउट हियर एंड डायरेक्टर इज अ वन हु इज टेकिंग ऑल दी स्टेप्स. और डायरेक्टिंग सुपरविजन मोटिवेशन लीडरशिप कम्युनिकेशन ऑल फोर एलिमेंट्स हैव बीन कवर्ड आउट हियर. डायरेक्टिंग फीचर्स. करो जल्दी इनिशिएट एक्शन एज इट फ्लोज फ्रॉम टॉप टू बॉटम. परवेसिव है इसका पैटर्न. होता है इन कॉन्टिन्यूएशन. नाउ व्हेन यू टॉक अबाउट ऑल द फोर फीचर्स, इनिशिएट एक्शन, फ्लोज फ्रॉम टॉप टू बॉटम, परवेसिव एंड कॉन्टिन्यूअस. नेक्स्ट वी कम टू द इम्पॉर्टेंस ऑफ डायरेक्टिंग. लो फिर आ गया इनिशिएट एक्शन. एम्प्लॉय के एफर्ट्स की है इंटीग्रेशन. एम्प्लॉय का है मोटिवेशन. करनी है चेंजेस की प्रेपरेशन फॉर स्टेबिलिटी एंड बैलेंस इन द ऑर्गेनाइजेशन. So, importance is initiate action, integrate employee efforts, guides employees to fully realize their potential and help in motivation and leadership, facilitate changes, stability and balance. These headings are not given in the book with importance. So, we've created our own headings and accordingly, this kind of synopsis has been done. So, quickly just recapitulate. Karo jaldi, initiate action as it flows from top to bottom. Pervasive hai, iska pattern hota hai in continuation. Features done. Then next is directing importance. लो फिर आया initiate action. Employee के efforts की है integration. Employee का है motivation. करनी है changes की preparation तभी for stability and balance in the organization. So we have recapitulated directing along with feature and importance. Next we do is leadership. All right. Next we come to leadership. Who's a leader? Now, leader is a person who has attributes of leadership, that is qualities or characteristics of leadership. Now, what is leadership? In leadership, we have two people. One is our leader, the other is follower. Leader influences the follower and follower willingly follows him. So, starting with the leadership, aao kare leadership ka idea share. Leader wo hai jo leta hai dare. Karta hai influence, right? Karta hai influence. Follower willingly karte hain bear. Meaning, features of leadership. These are in points. I've given some heading to the points which are given in the book. Leader kare influence. Ho behavior may change. Better interpersonal relationship. Common goals kare arrange. Isliye continuous hai iski range. So, these are the features of leadership. Next, we come to the types of leadership, right? On the basis of use of authority. So, autocratic, dogmatic, से डरते हैं सब. Reward करे कभी, कभी punish हो सब. Now, this is about autocratic leader. He is a leader out here. And these are the people who have to listen to him because he doesn't listen to anybody at all. Not ready to change. Democratic, participative leader. की दुआ करते हैं सब. Welcome करे suggestions, decisions ले जब. So, he's the one who welcomes a suggestion. He's a leader out here and rest of them are the followers. All right. The next type of leadership is free rein leadership or the laissez-faire. Group-centered ki khele paari. Iski leadership hai sabko pyari. Subordinate responsibility leta jab. Free rein leader side ho jata tab. Dekho nahi daur ka hai leader. Authority nahi use karte hain sir. Subordinates ko bana diya nidar. जो काम करते हैं अपने दम पर. सो फ्री रेन लीडर, आई हैव ऑलरेडी गिवन यू एग्जांपल फॉर फ्री रेन लीडर, इज अ वन हु डजंट यूज हिज अथॉरिटी एंड ही लेट्स द सबॉर्डिनेट्स टेक देयर ओन डिसीजंस. एग्जांपल वॉरेन बफे. हियर वी हैव एग्जांपल लाइक सुभाष चंद्र बोस और एनी अदर काइंड ऑफ लीडर लाइक नेल्सन मंडेला. एंड हियर वी यूजली गिव द हिटलर एज द ऑटोक्रेटिक और डॉगमेटिक leader. These kind of leaders are found in the organization also. You might face them anytime. Sometimes your teachers are these kind of leaders, so you can always learn accordingly. Next we start is with supervision.
Now, what is supervision? And who is the supervisor? At what level does he work? All these things have been given again with a synopsis out here. Sir, sir, कहाँ है supervisor? रहता है lower level पर in face-to-face contact with worker. करता है फिर supervision, employees को guide करे for goal completion. इसके हैं दो relation. There are two ways of supervision. As an element and as a function. Supervision done. That's all in supervision. So, after doing the leadership, we started with supervision and motivation. So, I'll repeat. Sir, sir, कहाँ है supervisor? Supervisor is a person who is a person working at the lower level, works at lower level. So, the answer comes, अरे रहता है lower level पर. In face-to-face contact with worker, he's the only one who's in contact with the workers. So, then he does the supervision because he guides the people for completion of work. And there are two ways of doing it. One is element and the other is as an element, that is a supervision as an element and supervision as a function. We come to functions of supervisor. These are same as lower level function. We did in the first chapter, top, middle and lower level. Now, we had made acronym out here. So I haven't done any shero shari like I told you just now. Here it is Miss IQ. Now, M is for what? Minimize wastage. I is for interact with actual workforce. S is for maintain safety standards. I is for instruction of workers. So he instructs the workers. Q is for quality of output is maintained. These are the functions of supervisor. No shero shari, simple Miss IQ. So if you want to talk about the synopsis of supervision, it finishes out here. Then we start with this. Next is motivation. Now, here we have done motivation. Next we have done is, first is meaning, second three terms, and next are the features. Let's start with motivation. All right, next we come to is motivation. First we have meaning of motivation, then we have three terms related to motivation, and then the features of motivation. Starting with definition of motivation, it means inducement or inspiration. Agar motive hai inner state or technique hai motivator, to process hai motivation. So these are the three things, these are the three terms which have been written separately for you out here. Isko yaad karna zaruri hai. Agar motive kya hai? Inner state hai. Alright. Motivator hai, technique. Alright. तो मोटिवेशन क्या है? इट्स अ प्रोसेस. मोटिवेशन इज अ प्रोसेस. नेक्स्ट वी कम टू इज फीचर्स ऑफ मोटिवेशन. नाउ व्हाट आर द फीचर्स? ये प्रोड्यूस करते या ये प्रोड्यूस करे गोल डायरेक्टेड बिहेवियर. पॉजिटिव नेगेटिव बोथ आर हियर. इसकी है इंटरनल फीलिंग. कॉम्प्लेक्स प्रोसेस से करनी है डीलिंग. नाउ जस्ट सिंपल वे टू याद करने का तरीका, बिल्कुल. Produces goal-directed behavior, can be positive or negative, is an internal feeling and is a complex process. So that's how you're going to learn when the features come. That's how you're going to learn when the three terms related to motivation are asked. Next we'll do is the needs as well as financial and non-financial incentives. Next we start is with hierarchy needs of Abraham H. Maslow. So, need hierarchy theory of motivation. We start, bhook lagi, maggi lao. Pehle apni salary batao. Now, this salary is your need from the, basic need from the organizational point of view. Ye hai basic need, samajh jao. Next, agar chahiye security or protection. So, this is the example. Plan karo apni pension. Again, example, tabhi hogi safety mention. So, this is your safety need. Dosti pyar bina belonging ke hai bikaar. दोस्ती प्यार एग्जाम्पल. बिलोंगिंग इज अ नीड. इसके है बेकार. सेल्फ रिस्पेक्ट की जब आई बात, एस्टीम नीड आई याद. सेल्फ रिस्पेक्ट जो है ये आपका एग्जाम्पल है, एस्टीम जो है नीड है. ये है हाईएस्ट लेवल ऑफ नीड. हाईएस्ट लेवल ऑफ नीड कौन सी है? सेल्फ एक्चुअलाइजेशन. लोग करते हैं प्लीड. सो सेल्फ एक्चुअलाइजेशन इज अ टाइप ऑफ नीड. अब हमने बात करी, सारे एग्जाम्पल्स भी हो गए, नीड्स भी हो गई. इसका डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन बेसिक सेफ्टी सिक्योरिटी एस्टीम एंड सेल्फ एक्चुअलाइजेशन कुछ ऐसे होता है. नेक्स्ट हम आते हैं फाइनेंशियल इंसेंटिव्स पे. नेक्स्ट वी आर टॉकिंग अबाउट फाइनेंशियल इंसेंटिव. फाइनेंशियल इंसेंटिव है मॉनेटरी इनका नेचर. सो दीज आर मॉनेटरी इन नेचर. है मॉनेटरी इनका नेचर. बेसिक पे हो या लिंक वेज,
बोनस हो या पर्क, रिटायरमेंट बेनिफिट अवॉइड करते जर्क, स्टॉक ऑप्शन दिलाते ओनरशिप, प्रॉफिट शेयरिंग के लिए लोग करते ज़्यादा वर्क। अब फिनेंशियल इंसेंटिव्स कैसे शुरू होते हैं, बेसिक या लिंक्ड, ये आ गई, यहाँ पर लिखा हुआ है बेसिक वेज, सो दिस इज़ योर पे एंड अलाउंसेस। ओके, लिंक्ड प्रोडक्टिविटी लिंक वेज, ये नेक्स्ट पॉइंट है। बोनस हो या पर्क, बोनस ये रहा, पर्क यानी परक्विजिट्स ये रहे आपके पर्क। रिटायरमेंट बेनिफिट अवॉइड करते जर्क, देखो जो रिटायरमेंट बेनिफिट नहीं कर लेते हैं वो स्टूपिड जर्क्स कहलाते हैं, ऐसा नहीं होता एग्जैक्टली बट एक हमने शायरी सी बनाई है। स्टॉक ऑप्शन दिलाता ओनरशिप, सो दिस इज़ मीनिंग भी क्लियर हो रहा है इसके साथ। प्रॉफिट शेयरिंग के लिए लोग करते ज़्यादा वर्क, सो ये आ गया प्रॉफिट शेयरिंग। राइट, सो नाउ फिनेंशियल इंसेंटिव आर क्लियर, लाइक वी हैड गिवन मीनिंग ऑफ फिनेंशियल इंसेंटिव की है मॉनिटरी इनका नेचर। नॉन फिनेंशियल इंसेंटिव, इसमें मनी एक्चुअली इसमें मनी का कोई फीचर नहीं है, तो हमने यहाँ लिखा है इसमें नो मनी का फीचर। सो फिनेंशियल इंसेंटिव है मॉनेटरी इनका नेचर, नॉन फिनेंशियल इंसेंटिव में इसमें नो मनी का फीचर। करो एम्प्लॉय को एम्पावर तभी करेगा पार्टिसिपेट, रिकग्निशन प्रोग्राम लेकर आओ, जॉब सिक्योरिटी उसको दिखलाओ, जब जॉब एनरिचमेंट होगी करियर एडवांसमेंट भी खूब होगी, ऑर्गेनाइजेशनल क्लाइमेट जब होगा गुड, स्टेटस प्रूव करेगा किंगहुड। नाउ इफ़ यू एक्चुअली सी, करो एम्प्लॉय को एम्पावर, एम्पावर मतलब कि उसको ऑटोनॉमी फ्रीडम दो, तभी करेगा पार्टिसिपेट, सो ही विल फील एंथुजियास्टिक टू पार्टिसिपेट। रिकग्निशन प्रोग्राम लेकर आओ, सो इफ़ यू रिकग्नाइज हिम रिवॉर्ड दोगे उसको, जॉब सिक्योरिटी उसको दिखलाओ, और जॉब सिक्योरिटी दिखाओगे कि यस योर जॉब इज़ सिक्योर, हम आपको कहीं निकाल नहीं रहे हैं, तो जब जॉब एनरिचमेंट होगी इसी तरह से उसको ट्रांसफर्स दोगे, बहुत सारे वैरायटी ऑफ जॉब्स कराओगे, करियर एडवांसमेंट भी खूब होगी, सो हिज करियर विल बिकम बेटर। ऑर्गेनाइजेशन क्लाइमेट जब होगा गुड, जब आपके ऑर्गेनाइजेशन की पॉलिसीज ऐसी रहेंगी कि आप अच्छी इंटरेक्शन कर सकते होगे, तो स्टेटस प्रूव करेगा किंगहुड, तो आपका स्टेटस भी बढ़ेगा, जैसे स्टेटस बढ़ेगा तो इट विल प्रूव कि यस यू बीन प्रमोटेड टू अ हायर लेवल। सिमिलर थिंग्स हैव बीन गिवन हियर एज इन एज इट इज़, जैसे यहाँ पर है एम्प्लॉय को करो एम्पावर, सो यहाँ पर है कि जॉब एम्पावरमेंट, राइट, या एम्प्लॉय एम्पावरमेंट तभी करेगा पार्टिसिपेट, सो एम्प्लॉय पार्टिसिपेशन यहाँ पर है, एम्प्लॉय पार्टिसिपेशन। रिकग्निशन प्रोग्राम लेकर आओ, देन यू हैव एम्प्लॉय रिकग्निशन प्रोग्राम। जॉब सिक्योरिटी को दिखलाओ, सो देन यू हैव जॉब सिक्योरिटी समवेयर हियर, आई हैव नॉट रिटन जॉब सिक्योरिटी, ये हियर इट इज़, जॉब सिक्योरिटी इज़ हियर। देन जॉब एनरिचमेंट होगी, देन दिस इज़ द जॉब एनरिचमेंट पार्ट, करियर एडवांसमेंट भी खूब होगी, सो देन यू हैव करियर एडवांसमेंट आउट हियर। ऑर्गेनाइजेशनल क्लाइमेट जब होगा गुड, ऑर्गेनाइजेशनल क्लाइमेट इज आउट हियर स्टेटस का, सो हियर इज स्टेटस का के गुड, सो दिस इज वॉट इज नॉन फिनेंशियल ऑल अबाउट। फिनेंशियल नॉन फिनेंशियल इंसेंटिव नीड डन, नेक्स्ट वी स्टार्ट विद कम्युनिकेशन। ओके, लेट्स स्टार्ट विद सिनॉप्सिस ऑफ कम्युनिकेशन। Now what is communication? Communication means common understanding, and then we have communication process, then we have communication, formal communication network, then we have informal communication network, and barriers to communication. Let's start with the meaning of communication. Communication ka matlab kya hai? Communication ka matlab common understanding process. Sender ne message convey kiya, pictures and gestures se encode kiya, letter ko fir decode kiya, letter is media. रिसीवर ने रिस्पॉन्स यानी फीडबैक किया, लेकिन नॉइज ने डिस्टर्ब किया। नाउ सेंडर मैसेज एनकोडिंग मीडिया डिकोडिंग रिसीवर फीडबैक, 1 2 3 4 5 6 7 8, 1 1 2 3 4 5 6 7 8 आइटम्स। एक बार फिर से करते हैं, मैसेज किसने भेजा? सेंडर ने, तो सेंडर ने मैसेज कन्वे किया, सेंडर ने मैसेज कन्वे किया, पिक्चर्स एंड जेस्चर्स से एनकोड किया, एनकोडेड विद पिक्चर्स एंड जेस्चर्स। लेटर को फिर डिकोड किया, मीडिया क्या है? लेटर, इसको डिकोड किया, किसने डिकोड किया? रिसीवर ने, रिसीवर ने फीडबैक किया, रिसीवर ने फीडबैक किया, एंड लेकिन नॉइज़ ने डिस्टर्ब किया, नॉइज़ आ गई, डिस्टर्बेंस आ गई, तो सारा प्रोसेस ख़राब हो गया। स्टार्टिंग विद टू टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन, फॉर्मल कम्युनिकेशन, इनफॉर्मल कम्युनिकेशन। हियर वी आर टॉकिंग अबाउट ओनली फॉर्मल कम्युनिकेशन। बॉस से जब भी बात करो ऑफिशियल चैनल पे चलो, सो वेन एवर यू टॉकिंग टू द बॉस यू हैव टू गो ऑन टू द ऑफिशियल चैनल। बॉस से जब भी बात करो ऑफिशियल चैनल पे चलो। टाइप्स ऑफ फॉर्मल कम्युनिकेशन स्टार्ट करते हैं, वर्टिकल से
हो जारी, वर्टिकल से हो जारी, जारी मीन स्टार्ट, वर्टिकल से हो जारी, जब आए छुट्टी की बारी, अपवर्ड कम्युनिकेशन की करो तैयारी। अपवर्ड कम्युनिकेशन सबॉर्डिनेट छुट्टी मांगेगा सुपीरियर से। बॉस ने भेजा जब नोटिस, डाउनवर्ड कम्युनिकेशन हैपन्स इन ऑफिस। बॉस ने भेजा नोटिस, सबॉर्डिनेट को भेजा, सुपीरियर ने सबॉर्डिनेट को नोटिस भेजा, क्या हो गया, डाउनवर्ड कम्युनिकेशन हैपन्स इन ऑफिस। सेम लेवल पे करो बात, हॉरिजॉन्टल कम्युनिकेशन की है सौगात, टू पीपल, प्रोडक्शन एंड मार्केटिंग वाले सेम लेवल पे बात कर रहे हैं। एक डिपार्टमेंट का सुपीरियर करे बात दूसरे डिपार्टमेंट के सबॉर्डिनेट के साथ, दिस इज डायगनल कम्युनिकेशन। सो डायगनल कम्युनिकेशन हो जाए लगे हाथ, इमीडिएटली डायगनल कम्युनिकेशन, दीज आर द पिक्टोरियल्स अलॉन्ग विद दैट। फॉर्मल कम्युनिकेशन किससे शुरू होता है, फॉर्मल कम्युनिकेशन शुरू होता है वर्टिकल से। वर्टिकल कम्युनिकेशन दो तरह का होता है, इट इज़ ऑफ टू टाइप्स, अपवर्ड एंड डाउनवर्ड, और वर्टिकल, फिर उसके बाद दूसरा आता है हॉरिजॉन्टल। ये हो गया वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल का दूसरा नाम लेटरल कम्युनिकेशन होता है, और तीसरा है हमारे पास डायगनल। सो दीज आर द टाइप्स ऑफ फॉर्मल कम्युनिकेशन। सो नेक्स्ट यू कम टू कम्युनिकेशन नेटवर्क। कम्युनिकेशन नेटवर्क, दिस इज द फर्स्ट वन, सिंगल चेन, राइट, एक लाइन में चलते हैं हम जब बात करते हैं, जब एक लाइन में चलते हैं हम बात करते हैं तो ये क्या हो गई, सिंगल चेन, ओके। सेकंड, बदल जाते जब जज्बात, दो लोगों से करे सिर्फ बात। बदल जाते जब जज्बात इज़ जस्ट फॉर इंफॉर्मेशन, अदरवाइज़ यहाँ पर हम दो एडजॉइनिंग लोगों से बात करते हैं, तो जब हम दो एडजॉइनिंग लोगों से बात करते हैं ये हमारा क्या हो जाता है, सर्कुलर हो जाता है। तो आप चाहे ए बात करेगा बी और ई से, बी बात करेगा सी और ए से। नेक्स्ट, करनी है अगर नौकरी, बॉस की सुनो हेकड़ी, ये कौन सा हो गया, दिस इज़ योर व्हील टाइप ऑफ नेटवर्क। क्या है, बॉस बोलेगा और कोई नहीं, सुननी पड़ेगी हेकड़ी, कोई है ही नहीं, हेकड़ी मीन्स उसका रॉब सुनना पड़ेगा। या मिल जाएं पांच यार, अब सब एक दूसरे से बात कर रहे हैं, कोई फ्री फ्लो कम्युनिकेशन है, मिल जाएं पांच यार, लो बन गया यहाँ स्टार, फ्री कम्युनिकेशन है ये यार। सो दिस इज़ अ फ्री फ्लो कम्युनिकेशन, यहाँ पर हो रहा है फ्री फ्लो कम्युनिकेशन, आराम से बात कर रहे हैं आप, कोई भी किसी से बात कर रहा है। जब बॉस नहीं सुनता यार, उसको दो उसके भी बॉस की मार, ये क्या आ गया आपका, ये आ गया इन्वर्टेड वी, आपने, आपके बॉस ने आपकी बात नहीं सुनी तो आपने क्या कर दिया, उसके भी बॉस से बात कर ली। तो पहला क्या है, कैसे चलना है, सिंगल लाइन में चलना है, सिंगल चेन है, दो लोगों से बात कर रहे हैं तो क्या है, सर्कुलर है, बॉस की हेकड़ी सह रहे हैं तो क्या है, व्हील है, सब एक दूसरे से बात कर रहे हैं, स्टार बन गया भाई, चिलैक्स टाइम है तो क्या है, फ्री फ्लो है। और जब आपका बॉस नहीं सुनता और बॉस के बॉस से बात करी तो क्या हो जाएगा, इन्वर्टेड वी। नेक्स्ट वी कम टू इनफॉर्मल कम्युनिकेशन एंड नेटवर्क ऑफ इनफॉर्मल कम्युनिकेशन एंड बैरियर्स ऑफ कम्युनिकेशन। आओ बहन चुगली करें, डू यू रिमेंबर दैट, इनफॉर्मल कम्युनिकेशन, सेम, वी आर गोइंग टू गो ऑन सेम गाइडलाइंस, हाउ विल गो, इनफॉर्मल कम्युनिकेशन सेम, आओ बहन चुगली करें, बॉस की बातें डिस्कस करें, इसका दूसरा नाम है ग्रेपवाइन, किसी की भी करो चुगली, ऑल इज़ फाइन, थोड़ा मिर्च मसाला लगाते हैं, मैसेज को डिस्टॉर्ट करके दिखाते हैं। अगर जाना है एम्प्लॉयज़ का, अगर जानना है एम्प्लॉयज़ का रिएक्शन, बहुत सही है इनफॉर्मल कम्युनिकेशन। एक्चुअली आप अगर इनफॉर्मल कम्युनिकेशन में एम्प्लॉयज़ का रिएक्शन जानना चाहते हो, इनफॉर्मली कम्युनिकेट करो, सब पता लग जाता है। सो दिस इज़ दी डेफिनेशन एंड द फीचर्स, मीनिंग, एडवांटेज, सब कुछ इनफॉर्मल कम्युनिकेशन का इसमें आ गया। आप इनफॉर्मल कम्युनिकेशन के नेटवर्क्स क्या हैं, सबसे पहले शुरू करते हैं ग्रेपवाइन नेटवर्क, इनफॉर्मल कम्युनिकेशन के नेटवर्क। आओ बहन चुगली करें, लाइन में ही बात करें, सब लोग लाइन में बात करें, पीपल आर टॉकिंग इन लाइन, दे विल कम्युनिकेट लाइक दिस इन द लाइन, दिस इज नोन एज सिंगल स्ट्रैंड। नेक्स्ट, आओ बहन चुगली करें, गप्पों से दिल ना भरे, सब कोई कोई भी, दे आर टॉकिंग, क्या है ये, गॉसिप, कहीं भी खड़े होकर किसी से भी बात कर ली, गॉसिप। आओ बहन चुगली करें, रैंडमली बात करें, नाउ दिस इज़ अ प्रोबेबिलिटी नेटवर्क, बिकॉज कुछ कुछ लोगों से आप बात कर रहे हैं, आप सबसे बात नहीं कर रहे, सो यू आर द पर्सन हु इज़ टॉकिंग टू दिस पर्सन, बट देन यू आर टॉकिंग टू दिस पर्सन, मे बी अदर पीपल आर देयर, यू आर नॉट टॉकिंग टू देम। फिर आओ बहन चुगली करें, जिनको ट्रस्ट करते हैं उनसे सिर्फ बात करें, क्योंकि कहीं अगर बॉस के सामने पता चल गया कि भाई तुम्हारी बात लीक आउट हो गई तो गड़बड़ हो जाएगी। तो क्या है ये, कौन सा है, ये है क्लस्टर नेटवर्क, सबसे कॉमन टाइप ऑफ नेटवर्क होता है। अब आते हैं नेक्स्ट चीज़ पे, नेक्स्ट चीज़ क्या है, कम्युनिकेशन बैरियर। सो द कम्युनिकेशन बैरियर क्या होता है, ब्रेक डाउन होता है। तो क्या है, जब कोई ब्रेक डाउन हो जाए, जब कोई प्रॉब्लम आ जाए, कम्युनिकेशन बैरियर बन जाए,
एग्जैक्टली इट बिकम्स लाइक दैट. सो जब भी कभी कोई ब्रेकडाउन आए, जब भी कोई प्रॉब्लम आए, कम्युनिकेशन बैरियर बन जाए. सो व्हाट आर द टाइप्स ऑफ बैरियर? सबसे पहले आता है सिमेंटिक बैरियर. जब एनकोडिंग डिकोडिंग की हो प्रॉब्लम, वर्ड्स एंड मैसेज गुम जाए एकदम, सिमेंटिक बैरियर का है गम. सो इमीडिएटली सिमेंटिक बैरियर सामने आ जाते हैं जब किसी चीज़ की प्रॉब्लम है एनकोडिंग की डिकोडिंग की. सो मेजरली यू हैव प्रॉब्लम ऑफ एनकोडिंग एंड डिकोडिंग. ठीक है, इसमें हमने एक्रोनिम्स यूज़ किए हैं. सो सिमेंटिक बैरियर के जो एक्रोनिम है, सबसे पहले क्या है? एट बेस्ट. एट बेस्ट ए इज़ फॉर अनक्लैरिफाइड अजम्पशन, टी इज़ फॉर टेक्निकल जागन, बी इज़ फॉर बॉडी लैंग्वेज एंड जेस्चर, ई इज़ फॉर बैडली एक्सप्रेस मैसेज, एस इज़ फॉर सिंबल्स विद डिफरेंट मीनिंग, टी इज़ फॉर फॉल्टी ट्रांसलेशन. एट बेस्ट. नेक्स्ट वी डू इज पर्सनल साइकोलॉजिकल एंड ऑर्गेनाइजेशनल बैरियर्स. आफ्टर डूइंग सिमेंटिक बैरियर वी कम टू द साइकोलॉजिकल बैरियर. जब हो गई टेंशन, वरीड, ओके, वरीड इज अ वर्ड. जब हो गई टेंशन या हो अग्रेशन, एंग्री, गुस्सा, इमोशन का हो रिफ्लेक्शन, साइकोलॉजिकल बैरियर इज इन एक्शन. आ गया. टाइप्स में क्या आ जाएगा? हमने इसका बनाया है डॉक्टर टैप. D is for distrust, R is for poor retention, L is for loss of transmission, lack of attention, A के लिए premature evaluation, P के लिए Dr. Tap. ये हो गया कौन सा कदम? Psychological barrier. Next आते हैं organizational barrier पे. जब भी क्या है? जग नहीं है ये, ये है जब, okay? जब वो बहुत rules, regulation, authority, responsibility की हो tension, आ जाता है organization barrier of कम्युनिकेशन. सो वेन एवर देर आर रूल्स, रेगुलेशन, अथॉरिटी, रिस्पॉन्सिबिलिटी प्रॉब्लम, इट इज़ टॉकिंग अबाउट ऑर्गेनाइजेशनल बैरियर्स. जब आप एक्रोनिम बना के थक जाते हैं ना, और कोई एक्रोनिम नहीं बन रहा होता, तो आप प्रूफ जैसा एक एक्रोनिम बनाते हैं. तो ये एक अलग एक्सक्लूसिव एक्रोनिम है आप लोगों के लिए, इसको इन्जॉय कीजिएगा. नेक्स्ट आता है पर्सनल बैरियर. जब सेंडर और रिसीवर में हो खटपट, और पर्सनल बैरियर आ जाता है झटपट, इमीजिएटली, क्योंकि किसके, सेंडर और रिसीवर में आपस में लड़ाई हो रही है, दोनों एक दूसरे को अंडरस्टैंड नहीं करते हैं. सो इसमें हमने क्या बनाया? क्लिफ. सी इज़ फॉर अनविलिंगनेस टू कम्युनिकेट, कम्युनिकेट का सी लिया है. एल इज़ फॉर लैक ऑफ कॉन्फिडेंस का एल लिया है. लैक ऑफ इंसेंटिव का आई लिया है. एफ फियर ऑफ चैलेंज टू अथॉरिटी का एफ लिया है. तो आई होप सारे के सारे बैरियर्स क्लियर हो गए, और मेजर्स टू ओवरकम बैरियर्स या वो इम्प्रूव करना बैरियर्स को, वो आपके सिलेबस में नहीं है. सो वी आर नॉट डूइंग इट. And I hope you enjoyed this lengthy synopsis. Like you are tired, even I am tired. So now it's ta-da time. Bye-bye. See you with next chapter.